तुम पढ़ी लिखी हो? हाँ पढ़ी लिखी हूँ मैं। इतनी पढ़ी लिखी हो तो इसके स्पेलिंग बताओ। इसके क्या स्पेलिंग होंगे? मैं बताता हूँ। क्या? के स्पेलिंग है। इसको जोड़ ले तो बनता है। तुम पढ़ी लिखी हो? हाँ पढ़ी लिखी हूँ मैं। इतनी पढ़ी लिखी हो तो इसके स्पेलिंग बताओ। इसके क्या स्पेलिंग होंगे? मैं बताता हूँ। क्या? के स्पेलिंग है। इसको जोड़ ले तो बनता है।